इस लड़के को देखिए दोस्तों, ये लड़का इस लड़की की चेन काट देता है। इसके बाद ये लड़की इस लड़के के जेब में चेन रख देती है। इसके बाद ये लड़की इस लड़के को बोलती है, अरे भैया मेरी चेन तुमने देखी क्या? इसके बाद ये लड़का बोलते हैं, मैंने अपनी आंखों से देखा इस लड़के ने आपकी चेन चुराई है। उसके बाद ये लड़की इस लड़के को खड़े होने के लिए बोलती है और इस लड़के के पास से चेन मांगने लगती है। इसके बाद ये लड़का इस लड़के को बोलता है, अरे मैडम मैंने आपकी कोई चेन नहीं चुराई, ये लड़का झूठ बोल रहा है। इसके बाद ये लड़की इस लड़के को जेब चेक करने के लिए बोलती है। इस लड़के के पास ये चेन निकलती है तो ये लड़का बहुत घबरा जाता है। आगे इस वीडियो में क्या हुआ ये जानने से पहले महादेव वीडियो को जो बिलाक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा उनके माता पिता को हमेशा खुश रखना और आप लोग कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जोर से लिख देना। उसके बाद लड़की को बोलती है, तुम चुपचाप मुझे 30,000 रुपए दो, वरना मैं इधर भीड़ इकट्ठा करके मैं बोल दूंगी तुम मेरे साथ जबरदस्ती कर रहे थे।